म्यूजिक। कितना मोय तोर से प्यार करो ना, दिल और जान सब तोर में लिटाना। दिल तुम जान तुम सब कुछ हो तुम, दिल तुम जान तुम सब कुछ। भुलाए नहीं पार बे, एको पल भुला के तो सो। मज़ा आया और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। तो ओके गाइस, जैसा कि आप प्रीव्यू में देखें कि इस तरह का स्टेटस वीडियो कैसे बनाएं, तो आप भी इस तरह का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए, तभी आप इस तरह का स्टेटस वीडियो खुद से बना सकोगे। और इस तरह का स्टेटस वीडियो बनाने के लिए एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ता है, तो उस एप्लीकेशन का नाम है लाइट मोशन है। लाइट मोशन का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में जो बगल में बेल आइकन घंटी है इसको भी दबा दे, ताकि हम वीडियो अपलोड करें तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए ओपन करते हैं लाइट मोशन। तो लाइट मोशन को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जो कि मेरा इंटरनेट ऑफ है इसलिए कुछ इस प्रकार देखने को मिल रहा है। तो चलिए वीडियो को एडिटिंग के लिए प्लस के बगल में जो प्रोजेक्ट वाला आइकन है इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सॉन्ग बिटमार्क में चले जाएंगे। सॉन्ग बिटमार्क में जाने के बाद कुछ इस प्रकार देखने को मिल जाएगा। तो इस सॉन्ग बिटमार्क में फोटो को ऐड करना है, तो फोटो को ऐड करने के लिए प्लस वाला आइकन को क्लिक करेंगे, मीडिया पे जाएंगे, फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। जो फोटो हम सेव करके रखें हैं टू फोटो लेयर वाला, तो इस वाला को सेलेक्ट करेंगे। थ्री डॉट पे जाएंगे, फिर कंपोजिशन एक सेलेक्ट कर देंगे और इस फोटो का लेंथ हम सॉन्ग के बराबर खींच लेंगे। तो खींचने के लिए स्क्रॉल करके सबसे लास्ट में चले जाएंगे और इस वाला आइकन को सेलेक्ट कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार हो जाएगा, सॉन्ग के बराबर फोटो आ जाएगा। तो इस फोटो में जो बॉर्डर शेडो रहता है उस वाला को लगाना है। तो लगाने के लिए प्लस वाला आइकन को क्लिक करेंगे, इस डब्बे वाला को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इस प्रकार का देखने को मिल जाएगा। कलर पे जाएंगे और कलर के आगे जो वाइट और ब्लैक दिख रहा है इस वाला को क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कुछ प्रकार हो जाएगा। तो इस वाले को खींच के इस प्रकार ला लेंगे। तो इस प्रकार हो जाएगा। तो इस वाले को सही जगह मिला लेंगे। उसको मिलाने के बाद कुछ इस प्रकार चले जाएंगे। जो ब्लैक वाला है ब्लैक वाला को सेलेक्ट करेंगे और पेंसिल के बगल में जो नीचे को इस वाला को क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इस वाले को स्क्रॉल करके नीचे को लाएंगे, कुछ इस प्रकार हो जाएगा। तो इस वाइट वाला को हल्का खींच लेंगे। खींचने के लिए फिर से हो गया। तो अब इसका भी लेंथ हम सॉन्ग के बराबर खींचेंगे। तो सॉन्ग के खींचने के लिए सबसे लास्ट में चले जाएंगे और फिर से फोटो जिस तरह किए थे उस वाला को फिर से सेलेक्ट कर देंगे। तो इस प्रकार हो जाएगा। अब फोटो में इफेक्ट लगाना है, तो इफेक्ट लगाने के लिए बाइक चले जाएंगे, सेक इफेक्ट पे जाएंगे और फोटो को सेलेक्ट करेंगे। इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, कॉपी कर लेंगे। फिर से बाइक चले जाएंगे और सॉन्ग बिटमार्क चले जाएंगे। सॉन्ग बिटमार्क जाने के बाद जो फोटो हम ऐड किए हैं तो फोटो को सेलेक्ट करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, पेस्ट कर देंगे। तो इस प्रकार हो जाएगा। अब जो हम वाइट वाला बॉर्डर लगाए तो इसमें जो गाना का लिरिक्स है उस वाले को जो हेडलाइन वाला को टेक्स्ट लिख देना है। तो लिखने के लिए उसी तरह जो हम पीएनजी रख दिए हैं, पीएनजी का भी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दिया रहेगा, आप वहाँ जाके डाउनलोड कर लीजिए। चलिए लगाने के लिए फिर से उसी तरह करेंगे। बाइक जाएंगे, प्लस वाला आइकन को क्लिक करेंगे, मीडिया पे जाएंगे, जिस फाइल पे हम लगाएं उस फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। तो ओके गाइस, चलिए फोल्डर को सेलेक्ट कर लेते हैं। फोल्डर को सेलेक्ट करने के बाद इस टेक्स्ट वाला को हम सेलेक्ट करेंगे। टेक्स्ट का हम बोल दिए थे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए इसका भी टेक्स्ट का भी हम खींच लेते हैं सॉन्ग के बराबर। तो इस वाला आइकन को क्लिक कर देंगे, सॉन्ग के बराबर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट करने के लिए कॉर्नर पे जाएंगे, तीर वाला आइकन को क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट बटन लिखा होगा इसको क्लिक कर देंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।